Hi guys, so today I'm joined with Jill, and today we are gonna be ranking Indian food, like veg food that you can find in the nearby, in any city to be honest. But we are majorly gonna be doing NYC, Boston, Atlanta because we have been to those cities and we know which all food you can find nearby which is veg, which you can eat without any problem. And that's how my camera hanged. So we have a tier list right now. We're gonna be ranking different tiers and we're gonna be figuring out which is better. And I'm just gonna flip this out here like this, and here we go. So here's the tier list, and my camera just went out and here it is back. Okay, so we have 4 tiers. कैन बी फाउंड एनी वेयर लाइक दोज आर द फूड, मतलब वो वैसा खाना है वेज खाना जो आपको कहीं भी मिलेगा. वेज मतलब विदाउट एग, पहले बता देता हूँ. हमारे इसमें लाइक बहुत US में बहुत वेजिटेरियन अलग अलग होंगे, वेज में एग भी डालते हैं नहीं भी डालते. मैं जो बताऊँगा दैट्स पूरा इंडियन. When you say veg, they think that egg is gonna add it. Yeah. In when you US, say vegetarian and vegetable, they're gonna think that you want vegan. Yeah. Like it doesn't have any cheese or it doesn't have any egg. So you have to be very precise, like what you want. Yes. So that's a thing in US. Vegetarian and veg, you have to ask them properly it doesn't has egg or not. That's the like simplest question you can ask. So we're gonna rank in 4 tiers. One is can be found everywhere. Within a block radius, so block is basically just crossing one building to another building, so that's what block is. Third is can be found in 10 minutes, so you can just found it in like 10 minutes search and you can find something, and not close enough or is in specific area. That's the last tier we come up with. So we got spring rolls. What do you think about spring rolls first? I think spring roll you can find anywhere because any restaurant you go, if you order spring roll which has like vegetarian food or like Thai food or Chinese food, where it's Chinese food or Thai food you can find it mostly, because you cannot find in kind of cheese or cake factory or something, you cannot find like spring so roll there. I would suggest let's go with within a block radius. Yeah, so basically if you're in the center of New York, if you can walk in a block and you can figure out where you can find the spring rolls. Mm-hmm. It's easy to get that. So that's the first thing. Next, we're gonna rate Chipotle. Chipotle, what? You can find it anywhere. Okay. Chipotle, you can find within a block radius. Like, yeah. If it's in not in the first block, it's guaranteed it's in the third block or fourth block. Fourth block, yeah. That's for sure. Why Chipotle? So, do you want to explain how Chipotle works? Yeah, so in Chipotle is kind of Mexican food. So, whenever you want to eat vegetarian with rice or vegetarian with, they called it naan, but it's not actually naan. It's a Mexican, which looked like roti. Naan. Roti, yeah. So, you can eat it with rice and then black beans, and then you can add vegetables, salad, cheese, they have different kind of cheeses, so you can pick it up with whatever you like, and yeah, that's it. Chipotle, yeah. You can find so anywhere. Whatever she said, so basically agar aapko jo Indian mein Subway hota hai same type but salad ke roop mein, to aapke paas black beans hota hai, rice hoga, alag alag type ke vegetables honge, avocado sauces sab kuch chalta hai. So because we talked about Subway, we're gonna rate Subway. What do you think? Within a block radius. Okay. Subway is the same like Chipotle. It's kind of franchisee. Chipotle is a franchisee. Subway is franchisee. You can find it anywhere. Yeah, but एक चीज, US के Subway में आपको सिर्फ veggie delight मिलेगा and max to max veggie patty मिल सकती है. उसके अलावा आप सोचना भी मत कि कोई पनीर की variety मिलेगी या कुछ नहीं मिलेगा. ऐसा कुछ नहीं. सिर्फ दो veg option होते हैं जो होंगे और एक तो होता ही है. वेजी डिलाइट, वेजी पैटी एरिया के ऊपर डिपेंड करता है. सो अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो हम लोग जाएंगे वेजी बर्गर. व्हाट डू यू थिंक कैन बी फाउंड इन 10 मिनट्स.
Okay. Because you cannot find the veggie patty burger in everywhere. It depends on the area where you are. So it's not close and in specific area. Specific area. Okay. But you can find like vegetable meat, which is soya. So soya you can find like in 10 minute radius with soya burger. वेट हम लोग अभी डिसाइड कर रहे हैं कि बर्गर वेजी बर्गर कहाँ मिलता है वेजी बर्गर में बट सोया होगा कुछ भी चलेगा तो इट कैन फाइंड इन 10 मिनट्स इट कैन बी फाइंड इन 10 मिनट्स अब जेल बोल रही है तो इट कैन बी फाइंड इन 10 मिनट्स सो यहाँ पे वेजी पैटी आलू की तो होती नहीं है यहाँ पे सोया की पैटी होगी या बीन्स की पैटी होगी एंड यू कैन बीन्स की अच्छी होती है सोया हम लाइक आई डोंट लाइक इट बट शी लाइक्स इट सो दैट्स दैट एंड अगर पैटी नहीं भी है तो वेजिटेबल्स भी हो सकते हैं लाइक इन क्विक चेक यू कैन फाइंड वेजिटेरियन थिंग सैंडविच विद वेजिटेरियन स्टाइल या तो इट्स वेजी डिलाइट शॉप या इट्स वेजी डिलाइट शॉप वेजी डिलाइट शॉप नेक्स्ट हमारा क्रोसेंट वेयर डू यू थिंक क्रोसेंट सो क्रोसेंट इज काइंड ऑफ लाइक ब्रेकफास्ट थिंग यस सो आई डोंट थिंक इट कैन बी फाउंड इन ब्लॉक रेडियस या सो एक्चुअली इट कैन बी फाउंड बट डंकिन डोनट्स वगैरह में नहीं होता क्रोसेंट एंड सबवे में स्टारबक्स में होता है स्टारबक्स इज एवरीवेयर दो बट एवरी रेडियस एवरी ब्लॉक एवरी अल्टरनेट ब्लॉक्स स्टारबक्स नो आई डोंट थिंक एवरी अल्टरनेट ओके वी गोना कीप इट कैन बी फाउंड इन 10 मिनट्स रेडियस या क्योंकि देयर आर लॉट ऑफ बिग बेकरीज लाइक पेरिस पेरिस बगेट या स्टारबक्स And there are like a lot of French cafes and a lot of pastry shops where you can find croissant easily. Mm-hmm. Next we have veg dumplings. What do you think? I think it's specific area. Okay. So, veg dumpling, what do you want to tell? Dumpling, kya hota veg dumpling mein? Andar finish. Veg dumpling is kind of momos. Aise bol sakte hai. It's kind of momos. Kyunki andar vegetarian ka, matlab veggie hota hai andar. वेजीज में बेसिकली कैबेज और अनियंस होते हैं दैट्स इट उसके अलावा कुछ नहीं है नेक्स्ट इज फ्रेंच फ्राइज दिस इन अ ब्लॉक रेडियस और एवरीवेयर या ओके फ्रेंच फ्राइज इज द वन थिंग आपको कहीं भी मिलेगी मैकडोनल्ड्स बर्गर किंग इतने सारे जगह मिल सकता है आपको फ्रेंच फ्राइज क्योंकि आपको स्ट्रीट पे जाओगे स्ट्रीट कार्स में भी आपको फ्रेंच फ्राइज मिलती है तो दैट्स फ्रेंच फ्राइज इंडियन फूड व्हाट डू यू थिंक आई थिंक इट्स इन स्पेसिफिक एरिया In specific area? Yeah. So, yeah. Whatever she said. Indian food aapko mil jayega. Samosa tab bhi aapko chances se kahin na kahin mile. But proper Indian restaurant aapko dhoondna padega. So, there's that. Then we have Domino's. Everywhere. Can? Domino's is everywhere. Everywhere? That's right. Huh. You can always order as well. Yeah. So, we're gonna put it in a within a block radius because you can order it. एंड द ओनली थिंग इज डोमिनोज मैंने इसलिए रखा है क्योंकि इसमें आपको पिज्जाज मिलते हैं एंड गार्लिक ब्रेड एंड लावा केक्स लाइक लावा केक्स बहुत अच्छे होते हैं नेक्स्ट इज डोनट्स इधर या सो आपको डोनट्स कहीं भी मिलते हैं क्योंकि डंकिन डोनट्स इज इन एवरी टू टू थ्री ब्लॉक्स सो आपको डोनट्स कॉफी वहाँ पे मिल जाएंगे हमेशा और उधर हैश ब्राउन्स में मिलते हैं हैश ब्राउन्स में मिलते हैं यस सो इट्स काइंड ऑफ बेक बाय पोटैटो सो यू कैन ईट इट ओके ईट हेल्दी एलिमेंट्स ओके देन वी हैव आइसक्रीम ओके आइसक्रीम इज नॉट अ फूड बट इट कैन बी फाउंड इन 10 मिनट्स इजीली आपको एक दो दुकानें मिलेगी आराम से आइसक्रीम्स की Next is mac and cheese. What do you think? In 10 minutes. Because okay. Quick Check is not everywhere. You can find a Quick Check in every, like it's franchisee, sub, same was like New Jersey. What's in New Jersey? Mein. Haan, but you, if you are in New Jersey, you can find it anywhere. Haan. But New York, mein nahi New York. Mein nahi So mac and cheese is basically, it's a type of pasta. Yahan pe pasta se alag rakhte mac and cheese ko. वो आप कोई भी ग्रोसरी शॉप पे जाओगे आपको रेडीमेड मिल जाएगा मोस्टली तो आप लोग वहाँ पे गर्म करके खा जाते हो 7-Eleven में मिलता है है ना 7-Eleven में मिलता है नेक्स्ट इज मोजरेला स्टिक्स स्पेसिफिक एरिया नो इट कैन बी फाउंड आई फूड कार्ट्स
ओ या फूड कार्ट्स या सो अगर आप फूड राइट कार्ट देखते हो वहाँ पे उनके पास 100% मॉड्यूलर स्टिक्स होना चाहिए, होगा या तो, बट आई विल स्टिल प्रेफर इट कैन बी फाउंड इन 10 मिनट्स, क्योंकि कभी कभी डाइसी होता है. नेक्स्ट इज पास्ता. व्हाट डू यू से? पास्ता आई एम नॉट श्योर अबाउट दो. आई थिंक कैन बी फाउंड एवरीवेयर, बट आई थिंक विद इन अ ब्लॉक रेडियस आराम से मिलेगा. एवरीवेयर तो नहीं. या सो विद इन अ ब्लॉक रेडियस यू विल बी एबल टू फाइंड पास्ता, एंड वेज पास्ता ही रहता है क्योंकि दे आर लाइक यू कैन रिमूव टॉपिंग्स, यू कैन ऐड टॉपिंग्स, वो आपके टॉपिंग्स. ऊपर है कितने आपको ऐड करने, कितना हटाना है. देन वी हैव पिज्जा पिज्जा एवरीवेयर एवरीवेयर. आपको चीज पिज्जा, आपको वेजिटेबल पिज्जा हर जगह हर जगह मिलेगा. मिलेगा. लाइक यू कैन फाइंड मशरूम पिज्जा. अगर वेज नहीं है हाँ तो मशरूम तो मिल ही जाएगा. मशरूम मिल जाएगा, चीज मिल जाएगा, कॉटेज चीज मिलेगा आपको, और कौन से मिलते हैं, बुराटा पिज्जा. बुराटा पिज्जा मिल जाएगा. तो बेसिकली चीज की वैरायटीज बहुत है इनके पास, वो मिलता है. देन वी हैव ओ इट्स रामन. रामन 10 मिनट्स. ओके या वुड यू लाइक टू इंट्रोड्यूस व्हाट रामन इज? सो रामन इज काइंड ऑफ नूडल्स. सो नूडल इज डिफरेंट एंड रामन इज डिफरेंट. रामन कम्स विथ ग्री लाइक काइंड ऑफ सूप सूपी हिंदी में बोल थिंग, सकती है. और सूपी के साथ आता है. रामन इज काइंड ऑफ जैपनीज एंड कोरियन. सो जैपनीज में भी रामन होता है, कोरियन में भी रामन होता है. तो इट्स वेराइटी एंड यू कैन ऑलवेज हैव वेज रामन. सो या या सो वेजी रामन और यहाँ पे टोफू मिलता है पनीर की जगह, तो दैट्स वन थिंग. सुशी, आई डोंट नो अबाउट दैट. सुशी आई एम जस्ट गोना पुट नॉट स्पेसिफिक एरिया. क्लोज एंड इन स्पेसिफिक एरियाज बिकॉज देर आर लाइक अ लॉट ऑफ जैपनीज रेस्टोरेंट्स इन एवरीवेयर. तो बेसिकली एक फ्रेंचाइजी है साकुरा जापान नाम से. द थिंग इज दे हैव वेज डम्पलिंग्स बट दे डोंट हैव वेज सुशी. तो आपको वेज सुशी मिलने के चांसेस कम है, बट अच्छी होती है मिलती है. तो देन वी गॉट दिस इज वॉट, वेट, चाउमीन. दिस इज चाउमीन, चाउमीन. दिस इज पांडा एक्सप्रेस. ब्लॉक रेडियस. ओके पांडा एक्सप्रेस यू कैन फाइंड एनीवेयर. यस. वुड यू लाइक टू इंट्रोड्यूस व्हाट पांडा? नो यू कैन ओके से. पांडा एक्सप्रेस अगेन अ फास्ट फूड चेन जहाँ पे आपको चाउमीन मिलता है, एग फ्राइड राइस मिलता है, वेजिज मिलती है, एंड दो तीन और वेराइटीज मिलती है. तो यू कैन ईट इट, बट चाउमीन इज द ओनली थिंग वहाँ आपको जो वेज मिलने वाला है प्रॉपर. तो प्लीज़ गो एंड ट्राई दैट. टाको बेल, ताको विद इन अ रेडियस. विद इन अ रेडियस. टाको बेल तो बोल. ताको बेल अभी इसमें क्या बोलूँ. ताको बेल सबको पता होगा क्या है. ओके गाइस, अगर आपको टाको बेल मालूम है तो अच्छी बात है, नहीं मालूम है तो कमेंट कर दो, हम बता देंगे. बट मैं वैसे भी बताने वाला हूँ. तो टाको बेल एक मैक्सिकन फास्ट फूड चेन है वेयर यू गेट टैकोस, क्वेसाडिलास एंड वो सब. तो यहाँ पे द थिंग इज आपको जो मेन्यू होता है ना, यू कैन गो विद बीन्स. तो देर आर टू टाइप ऑफ बीन्स, दैट इज वन इज पिंटो बीन्स, वन इज ब्लैक बीन्स. तो पिंटो बीन्स जो होते हैं वो एक अलग ग्रेवी में मिले होते हैं, दैट इज नॉन वेज ग्रेवी. मतलब उसके अंदर कुछ ना कुछ ब्रॉथ होता है. तो ऑलवेज प्रेफर ब्लैक बीन्स बिकॉज ब्लैक बीन्स आर लाइक प्रॉपर वेज वेज. तो हमारा जो गो टू ऑर्डर है वो है क्रंच रैप सुप्रीम ब्लैक बीन्स, ब्लैक बीन्स टैको सुप्रीम, एंड बरीटो बरीटो सुप्रीम विद ब्लैक बीन्स. या एंड वी ऑल्सो हैव चीज कॉसिडिलास, सो या दैट्स ऑलवेज देयर. नेक्स्ट वी गॉट पैड थाई, दैट इज थाई नूडल्स. आई थिंक स्पेसिफिक एरियाज. ओके हाँ, तो थाई पैड सो थाई इज अगेन यू कैन ओनली फाइंड वेयर द थाई फूड इज अवेलेबल. या एंड इट्स अगेन थाई नूडल्स. सो यू कैन आस्क देम टू मेक इट वेज, इट्स अप टू यू हाउ टू डू दैट. एंड लास्ट इज राइस बॉल्स. इट्स ऑल्सो अगेन स्पेसिफिक एरिया. इट्स इन स्पेसिफिक एरिया. सो राइस बॉल्स आर बेसिकली राइस और उसके अंदर फिलिंग होती है. तो फिलिंग्स में कभी कभी स्प्रिंग रोल्स भी होते हैं जो हम लोग खाते हैं, तो दैट्स अ गुड थिंग. बाकी उसके अलावा आपको नॉनवेज में तो बहुत ऑप्शन मिलेंगे. तो दिस इज द टायर लिस्ट, लाइक दिस आर द आइटम्स यू कैन फाइंड नियर बाय इन एनी सिटी एंड हाउ ऑफन यू कैन फाइंड इट. अगर आप लोग अगर आप वैसे वेजिटेरियन हो जो वेज रेस्टोरेंट के अलावा कुछ खाता नहीं है, तो यू नीड टू फाइंड इंडियन फूड.
लाइक देन यू इंडियन नीड टू फाइंड रेस्टोरेंट इंडियन रेस्टोरेंट्स, बिकॉज आपको ऐसा कोई एरिया कोई फास्ट फूड या कोई ऐसी सर्विस नहीं मिलने वाली जहाँ पे जहाँ पे नॉनवेज। नॉनवेज हाँ नहीं बने। तो विद लाइक विद दैट आई वुड जस्ट सजेस्ट कि अगर आपको वेज खाना है प्रॉपर वेज रेस्टोरेंट में, तो आप डोसा कोई डोसा वाले प्लेस पे जाइए, क्योंकि वहाँ पे 90% चांस है कि आपको सब कुछ वेज ही मिलेगा। और उसके अलावा आपको हर जगह मिक्स मिलने वाला है, इवन इन या डंकिन डोनट्स एंड दोज थिंग्स दे हैव बेकन एंड बेकन एवरीथिंग। बीफ एवरीथिंग। या जहाँ पे आपको बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा खाने के रिगार्डिंग, बिकॉज देर आर लॉट ऑफ टाइम्स जब आपको खाना खाने में प्रॉब्लम आ सकती है। बिकॉज हमने एक बार फ्रेंच फ्राइज ऑर्डर करी थी, या दैट सैड एक्स्ट्रा स्पाइस एक्स्ट्रा स्पाइसी करी, स्पाइसी फ्रेंच फ्राइज, नो इट वॉज समथिंग एल्स, इट वॉज एक्स्ट्रा स्पाइसी फ्रेंच हाँ एक्स्ट्रा फ्राइज। स्पाइसी फ्रेंच फ्राइज। ओके, या तो बट जो स्पाइसी था दैट वॉज बेकन एंड स्पाइस, या तो हमने खाया नहीं क्योंकि हमको देखा कुछ उल्टा पुल्टा, हमने छोड़ दिया। बट वो यहाँ पे होता है, आपको फ्रेंच फ्राइज में कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, चीज़ पिज़्ज़ास में कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, सबवेज एवरग्रीन अगर आपको मिले तो आप यूज़ करो। वन मोर थिंग जो आपको याद होनी चाहिए, यहाँ पे स्पाइस स्पाइस नहीं होता। यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पाइस दिलवाना पड़ता है, हाँ, तो यहाँ का जो एक्स्ट्रा स्पाइस है वो इंडिया का मीडियम मिड लेवल होता है, मिड लेवल। या जो यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पाइस चलता है, तो आपको स्पाइस हमेशा डलवाना पड़ेगा। और इंडियन रेस्टोरेंट्स में भी यहाँ पे स्पाइस नहीं होने वाला, यू हैव टू आस्क देम कि हमको एक्स्ट्रा स्पाइसी स्पाइसी चाहिए, या तभी आपको मिलेगा, बाकी नहीं सिर्फ मिलता। थाई फूड इज स्पाइसी। थाई फूड में अगर आप थाई स्पाइसी करेंगे तो इट्स वेरी स्पाइसी, लाइक इंडियन स्पाइसी स्पाइसी। हाँ बट अगर आप बोलेंगे ऐसे चिपोटले या टाको में जाएंगे एंड आप बोलोगे कि स्पाइसी चाहिए, तो इट विल बी अमेरिकन स्पाइसी और अमेरिकन मिड लेवल, इट वोंट बी इंडियन स्पाइसी। या एंड अगेन आपको अगर थोड़ा सा भी और स्पाइसी चाहिए तो आपको टैको बेल में डियाब्लो सॉसेस मिल जाएंगे, दो सा हॉट सॉसेस, आप उसको यूज कर सकते हो स्पाइसी करने के लिए। बट फिर दैट्स इट फॉर द भी लिस्ट, या दैट्स इट फॉर द लिस्ट। या आपको कुछ या बोलना है? फिर भी ना टाको बेल में इट वोंट बी दैट मच स्पाइसी के आपको हाँ इंडिया जैसा तीखा या लगे। अगर आप चाहते हो जेल एक और मेरे साथ आए एक और वीडियो में, तो प्लीज बताना, हम लोग लाइक वी कैन टॉक अबाउट आर एक्सपीरियंस इन यूएस, वी कैन टॉक अबाउट हाउ वी आर लिविंग हियर एंड लाइक जॉब सर्च एंड एवरीथिंग जो भी चल रहा है हम सबका, हम बता सकते हैं आपको। बट प्लीज कमेंट इट डाउन इफ यू वॉन्ट जेल बैक इन माई वीडियो, एंड एज ऑफ नाउ दिस इज द वीडियो। थैंक यू, सी या सी यू सून, बाई।